हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A14 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो सबसे पहले इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना ये है, आपको अपने फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा, इसमें देखिए रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है, तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है? देखिए, हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन का स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है? अब दोस्तों, यहाँ पर आपको ना आपको एक काम और करना है। देखिए, आपके फ़ोन का अगर ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। अगर आपका ब्लूटूथ कनेक्टेड है दूसरे डिवाइस के साथ, तो इसे ब्लूटूथ को बंद कर देना है। ठीक है? और ये भी चेक करना है कि आपके फ़ोन का जो फ्लाइट मोड है, यानी कि एयरप्लेन मोड जो है, अगर आपका ये चालू रहता है ना, तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ठीक है? और अगर आपका मोबाइल फ़ोन का साइलेंट मोड एक्टिवेट है, तो अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा देना है। ठीक है ना? तो दोस्तों, ये कुछ 2-3 सेटिंग्स मैंने आपको बताई है। अगर इन तीनों सेटिंग्स में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी, तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है? इस बात का ध्यान रखना है। ठीक है? ये तीनों सेटिंग आपको बंद रखनी है। जब आपको ज़रूरत हो तभी आपको इनका यूज़ करना है। ठीक है? अब दोस्तों, यहाँ पर जो है ना, आपको अगला प्रोसेस ये करना है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है, उसे आपको एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है, वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है, वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। ठीक है? इसके अगले पेज में आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। इस वाले पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है, उससे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है? अब आपको एक काम और करना है। देखिए, आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, मोबाइल फ़ोन का स्पीकर होता है, उसे आपको हल्के हाथों से किसी ब्रश से आपको साफ़ कर लेना है। देखिए, होता क्या है ना, हमारे फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की प्रॉब्लम आती है। ठीक है ना? तो आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से किसी ब्रश से साफ कर लेना है। अब दोस्तों, सबसे आखिरी प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है? मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है? इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए, सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है? देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए, हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।